कपड़ा, आज आपको अपना कपड़ा का कलेक्शन दिखा रहा हूँ। आज अपना कपड़ा का कलेक्शन हमारे पास है। बाजू बाजू है, ये काजू है, ये साजू है, ये वोजू है, ये तोजू है, ये सोजू है, ये बरन बाका है, ये मैं हूँ, फिर से मैं हूँ। नहीं ये आजू बाजू खाजू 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 ये है, ये फिर से मैं पर नहीं हूँ। वो देखो आजू बाजू है, गन्ने का गोली पड़ा हुआ है। दिख रहा गन्ने, ये देखो गन्ने गन्ने यार दिख रहा गन्ने गन्ने रास्ते नहीं में ये बरन बाका यार अरे पहले दिखाता हूँ। ये करण ताका है, ये परन पाका है, ये सका है, ये आजू बाजू जो है ये पागल है, ये गाजू है, ये आजू है, ये बाजू है, ये काजू है, ये चाचू है। अरे दो रास्ते नहीं, ये तरह ताका ये परन पाका बरम काका है, ये मेरा प्रेम है, ये मेरा प्रेम मुझे प्याला। ये आजू बाजू है, ये गाजू है। वो देखो वो भी था, वो आज बाजू है। यार देख तो सही, मैं प्रेम मुझे प्याला पिया, मैं प्रेम मुझे प्याला पिया, मैं प्रेम मुझे पुराना है प्याला, मैं प्रेम मुझे नमकीन प्याला। कैसे के मैं प्रेम मुझे प्याला है, जब मैं निकालूं हाँ निकालो। मैं प्रेम मुझे प्याला पिया। अबे साला, फिर से करो। अबे नहीं हो रहा यार, कहीं हो रहा है। ये तरन ताका है, ये मैं नमकीन प्याला। उतारो। ये प्रण पक है, ये प्रेम मुझे प्याला पियो यो। ये तरन ताका तरन प्याला। ये बड़ा बाका है, ये नमकीन काका है, ये पुराना काका है, ये सको है, ये माको है, नाको है। अब ये जैकेट पहनूं हमारे भाई नहीं ये आजू बाजू जे अब मेरे आरती का रास्ते नहीं यार। अरे कसम मजा कैसा है तरन ताका है। अरे हंसते मजा कसम कुरान हंसते। ये रहा इसका गोली, ये रहा तरन ताका गरम था। ये रही तरन ताका है, गोली है नहीं दिख रहा सब को। ये तरन ताका है, ये पकड़ो। ये मेरा कपड़े का कलेक्शन है। अभी आपको आजू बाजू दिखाएगा। खिलौना है हमारे खुद के गाजू वाह ती आवाज तो रही थे। ये देखो ये तरन ताका है, ये बरन बाका है, इसका चश्मा, ये शाखा है। चश्मा इतना बड़ा, ये क्या करना, ये देखो कलर मर पड़ा हुआ है। नहीं है ना, ये नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये मेरा पुराना परन पाका है। ये सीआईडी ऑफिसर, ये सीआईडी कूदे यो ये प्रेम में दबी। तो गाइस ये देखिए गाइस, ये वाला अरे रखो यार, ये करण काका है, ये चरण चक है, ये मेरा चुल्ल का कलेक्शन है। ये मेरा चुल्ल का कलेक्शन है, ये मेरा घर है, ये मेरा घर है। ये तरन ताका है, ये मरण माता है। तू पेड़ कर ले, ये हमारे घास फूस का जगह है, ये हमारे घास फूस का जगह है। यहाँ पे हम घास फूस करते हैं। ये करण ताका है, ये हमारा एक काशी का कलेक्शन है, हमारे चोले का कलेक्शन है। ये प्रीच का भी कलेक्शन देख लो। ये प्रीच का कलेक्शन, ये हमारा दवाखाना का कलेक्शन है। तो ये पता नहीं किसका कलेक्शन, ये शक का कलेक्शन। तो भाई ये हमारे घर में चलो ये हमारा नहीं, ये रखो गन, मेरे को पता है कहाँ पे।